Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone. Hi friends, welcome to the desk, Deva English Spoken Class. Friends, are you understanding what I am teaching nowadays? I hope ki aap log samajh rahe ho achhi tarah se. Narration, what is the narration? Nowadays I am teaching the narration about direct speech and indirect speech. Friends, I hope ki aapko achhi tarah se samajh mein aa gaya hoga ki how to change the person in the narration and how to change the tense and how to change the other parts of the sentences. ये तीन चीज़ें मैंने आपको पिछले वीडियो में पढ़ा दिया था. आज हम ज़्यादा देर नहीं करते हुए सीधा क्लास शुरू करते हैं और सीखेंगे कि सेंटेंसेस हम कैसे बनाते हैं. ठीक है फ्रेंड्स, तो लेट्स स्टार्ट द क्लास ऑफ द डे. फ्रेंड्स, तीन चीज़ें मैंने आपको चेंज करने के लिए बता दिया है कि हाउ टू चेंज द पर्सन, हाउ टू चेंज द टेंस एंड हाउ टू चेंज द अदर पार्ट्स ऑफ द सेंटेंसेस. वो टेबल मैंने लिख कर दिया था अच्छी तरह से, आपको याद होगा तो आपको अच्छी तरह से समझ में आएगा, बिल्कुल ही कन्फ्यूजन नहीं होगा सेंटेंस को समझने में. फिर भी मैं अच्छी तरह से डिस्क्राइब करते हुए, अच्छी तरह से पूरी विस्तार से मैं आपको सेंटेंस बनाने के लिए बनाते हुए और बताते जाऊँगा. ठीक है फ्रेंड्स, तो सबसे पहले हम देखते हैं वो इंग्लिश वीडियो. Hi, Surekha. I am fine. Have a seat. Good. Thank you. What are you doing these days in your free time? I have started teaching poor children in evening class. It is voluntary. Good. By the way, what do you want to do in your life? I want to become an army officer. Very good. But why do you want to go in this field? I think there is hardly any work like it to serve any motherland. You are right. For this, I am preparing NDA exams. What is your ambition? I want to be a doctor. For this, I am preparing entrance exam. Good. You are good in study and you will clear your exam. Surely. I want to serve poor people and sick people, and I also want to open the hospital in my village. Very good. I wish we both will succeed. I wish too. And what's your name, baby? My name is Anjali. In which class do you study? I study in 5th class. What do you want to be in your life? I want teacher. Okay, very good. And your name? My name is Vidal. In which class? I am in 6th class. And what do you want to become in your life? I want to join police service and become a police officer. Very good. You both brother and sisters want to join the police service. Means very good, very good. Okay, very good, very good. Okay. I should leave now. Okay. Okay. Bye. Bye. Okay friends, शुरू करते हैं. ये sentences मैंने कुछ लिख कर रखे हुए हैं. First sentence direct sentence है. Sita says to me, I can help you. This is inverted comma में सब बंद रहेगा. ये inverted comma में बंद रहेगा. ठीक है friends? तो Sita says to me, I can help you. This is the direct sentence. Direct. और ये क्या है? Reporting verb इसका present tense में है. मैंने बताया था कि जब reporting verb present या future tense में होगा तो reported speech का tense नहीं change होगा. ठीक है friends? तो इसका हम बनाते हैं. Sita says to me. यहाँ पे to me है, इसलिए यहाँ पर tense हो जाएगा. Tells me. अगर यहाँ पर to me नहीं होता, सिर्फ होता सीता says, तो यहाँ पर सीता says ही होता, यहाँ पे tells नहीं होता. ठीक है friends? तो tells me that, यहाँ पे inverted comma है, उसको हम हटा देंगे और उसके बदले में हम that लगा देंगे. That, अब I किसके लिए है?
आई फर्स्ट पर्सन है, तो मैंने बताया था आपको कि फर्स्ट पर्सन किसके हिसाब से, वन टू थ्री एंड SON सन, ये आपको फार्मूला याद होगा ना। तो वन के नीचे क्या होता है, एस होता है, एस मीन्स सब्जेक्ट। तो ये जो फर्स्ट पर्सन है वो सब्जेक्ट के हिसाब से चेंज होगा, तो सब्जेक्ट यहाँ पर है सीता, तो सीता है इसलिए यहाँ पर शी हो जाएगा। सी कैन हेल्प, अब यहाँ पर यू किसके लिए हुआ है, यू मी के लिए हुआ है। सी सेज टू मी ना, सी टेल्स मी मीन्स मुझसे कहती है कि मैं तुम्हारी मदद करूँगी, तो तुम यहाँ पर मैं है मतलब आई के लिए है, तो हेल्प मी। ठीक है फ्रेंड्स, अभी दूसरा सेंटेंस है, ये सेम सेंटेंस है बट दिस इज द प्रेजेंट एंड दिस इज द पास्ट। ठीक है फ्रेंड्स, ये पास्ट है और ये प्रेजेंट है, फर्क ज़्यादा नहीं है, बट जब यहाँ पर पास्ट हो जाता है तो फिर रिपोर्टेड स्पीच का टेंस चेंज हो जाता है। तो ये सीता टोल्ड मी हो जाएगा, इधर टोल्ड मी दैट आई शी होगा, शी। अब कैन का जब यहाँ पर रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में हो तो यहाँ कैन का कुड हो जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो शी कुड हेल्प मी, सिंपल। अभी तीसरा है, ही सेड ही डिड नॉट गो देयर, तो ही सेड यहाँ पर सेड के बाद टू मी टू हिम टू देम ऐसा कुछ नहीं, ऑब्जेक्ट नहीं है उधर, इसे यहाँ पर सेड का सेड ही रहेगा। तो ही सेड दैट ही डिड नॉट गो देयर, ही डिड नॉट गो देयर, दिस इज द पास्ट इंडेफिनिट टेंस। तो जब रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में हो और इधर पास्ट इंडेफिनिट टेंस हो तो पास्ट इंडेफिनिट टेंस का क्या हो जाता है, पास्ट परफेक्ट हो जाता है। तो ही हैड, और यहाँ पर ही का ही होगा, क्यों चेंज नहीं होगा, क्योंकि दिस इज द थर्ड पर्सन, जब थर्ड पर्सन होता है तो नो चेंज। ठीक है, यहाँ पर अगर यहाँ रिपोर्टेड स्पीच का जो सब्जेक्ट है वो थर्ड पर्सन में हो तो उसका कोई चेंजिंग नहीं होता है। तो ही हैड नॉट गोन देयर। ठीक है फ्रेंड्स, अभी यहाँ पर ही विल से टू मी, दिस इज द फ्यूचर टेंस, ही विल से टू मी, तो ही विल टेल मी, जब भी ऐसा रहेगा टू मी टू हिम तो यहाँ पर से का टेल हो जाएगा। ठीक है, ही विल टेल मी दैट, अब यहाँ पर आई किसके लिए है, आई किसके लिए है, ही विल से टू मी, वह मुझसे कहेगा कि मैं तुम्हारा दोस्त हूँ। तो आई फर्स्ट पर्सन है, फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के हिसाब से, हमेशा याद रखना फर्स्ट पर्सन होगा यहाँ पर तो सब्जेक्ट के हिसाब से, तो ही। अब यहाँ पर फ्यूचर है इसलिए यहाँ पर रिपोर्टेड स्पीच का टेंस नहीं चेंज होगा, तो ही इज योर, यहाँ पर मेरे लिए हुआ है यानी कि मुझसे बोल रहा है, वो बोलता है या बोलेगा, तो मेरे लिए हुआ है इसलिए यहाँ पर मी हो जाएगा, ही इज माई फ्रेंड। ठीक है फ्रेंड, ओके फ्रेंड, तो ये था, इस तरह से हम चेंज करते हैं, जितने भी सेंटेंसेस आएंगे उसमें मैंने आप जो टेबल लिख दिया है उसके हिसाब से चेंज करेंगे। अगर यहाँ पर पास्ट है तो यहाँ पर जैसा टेबल में लिखा है उस तरह से चेंजिंग हो जाएगा, और सब्जेक्ट कैसे चेंज करते हैं और अदर पार्ट्स कैसे चेंज करते हैं, अदर पार्ट्स के लिए मैं कुछ और सेंटेंसेज लिख के आपको बता रहा हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी इन सेंटेंसेज को हम बनाते हैं। ठीक है, ही सेड आई शैल गो टुमारो, तो यहाँ पर टुमारो है, दिस इज द अदर पार्ट्स ऑफ सेंटेंसेस। ठीक है, तो डायरेक्ट इनडायरेक्ट बनाते हैं इसका हम, ही सेड, सेड का सेड रहेगा, यहाँ पर टोल्ड नहीं लिखना है क्योंकि ही सेड टू मी सेड टू हिम ऐसा नहीं है, सिर्फ सेड है तो वहाँ पर सिर्फ सेड ही रहेगा। ही सेड दैट आई शैल गो टुमारो, तो आई फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के हिसाब से है, आप समझ गए होंगे। तो ही, अब यहाँ पे पास्ट है, जब रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में हो तो रिपोर्टेड स्पीच का टेंस चेंज हो जाता है, और तो उसमें शैल रहता है तो क्या होता है उसका, वुड या शुड होता है, तो हम यहाँ पर वुड लिखेंगे, ही वुड गो, तो ही विल, तो ही वुड गो टुमारो, टुमारो टुमारो का चेंज होगा तो नेक्स्ट डे हो जाएगा, नेक्स्ट डे। ठीक है, मोहन सेड टू राम ही नोज हिम, तो इसका इनडायरेक्ट बनाते हम, मोहन टोल्ड राम दैट ही नोज हिम,
यहाँ पर जो रिपोर्टेड स्पीच का सब्जेक्ट है वो फर्स्ट पर्सन में नहीं है, सेकंड में भी नहीं है, थर्ड पर्सन में है। तो जब थर्ड पर्सन में होता है तो वहाँ पे नो चेंज, कोई चेंजिंग नहीं होती है। और यहाँ पर ऑब्जेक्ट भी है तो थर्ड पर्सन में है, इसलिए वहाँ पर कोई चेंज नहीं होगा। तो ही प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है तो पास्ट इंडेफिनिट हो जाएगा, ही न्यू हिम। मॉन्स टोल्ड राम दैट ही न्यू हिम। दे सेड वी शैल नॉट प्ले टूडे, तो दे सेड, सेड का सेड ही रहेगा, दैट अभी वी इज द फर्स्ट पर्सन, फर्स्ट पर्सन है तो सब्जेक्ट के हिसाब से हमेशा, तो वी है यहां पर दे है तो दे का दे हो जाएगा, ठीक है। दे वुड नॉट प्ले टूडे का दैट डे हो जाएगा, दैट डे, टूडे का दैट डे हो जाता है। अब यह मोहित सेड टू मी यू विल बी हैप्पी हियर, तो इसका इनडायरेक्ट बनाते हैं हम अभी। मोहित टोल्ड मी दैट, अब यहाँ पे सेकंड पर्सन है, सेकंड पर्सन किसके हिसाब से होगा, वन टू थ्री आपको याद होगा ना, वन टू थ्री और नीचे एस ओ एन सन, तो एस ओ वो आ रहा है सेकंड में, सेकंड पर्सन में ऑब्जेक्ट के हिसाब से, तो ऑब्जेक्ट इसके क्या है, मी है, तो यहाँ पर आई हो जाएगा, आई वुड बी हैप्पी हियर का देयर हो जाता है, हैप्पी देयर, ठीक है फ्रेंड्स। तो इस तरह से चेंज होता है। एक बार आपको अच्छी तरह से बस इसमें हाउ टू चेंज द पर्सन, हाउ टू चेंज द टेंस एंड हाउ टू चेंज द अदर पार्ट्स ऑफ द सेंटेंस, अगर ये तीन चीजें आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया तो फिर नरेशन आपकी मुट्ठी में होगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप अच्छी तरह से समझ लेना, आज की क्लास में इतना ही, और नेक्स्ट क्लास में हम बताएंगे अभी इंट्रोगेटिव कैसे बनाते हैं, क्वेश्चन नोट्स वाले कैसे बनाते हैं, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस एंड लेट वाला बहुत सारा है, तो मैं सारे कुछ पढ़ाऊंगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो आज के लिए इतना ही, उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आया होगा, और अभी तक हमारा वीडियो देखने के लिए थैंक्स, थैंक्स अ लॉट एंड धन्यवाद।